पीछे। एक झलक तेरी आंखों में आप सजा जाए। देखी क्या मेरे को? अरे नहीं देखा। अरे बोल ना, मेरे को देखी क्यों नहीं? हाँ मैंने तो देखा और उसने नहीं देखा। तू किस खुशी में खुश होगा? मैं क्यों खुश होऊंगा? क्योंकि उसने मेरे को देखा नहीं। मैं ऐसा क्यों करेगा? मेरे को सब समझता है। उसने पलट के नहीं देखा भाई। इतनी बुरी खबर इसे चटकारे लेते हुए सुना रहा है। भाई मेरे को अंदर से बहुत बुरा लगा। चल मैंने माना कि उसने पलट के मेरे को नहीं देखा, पर तू बोल देता कि उसने देखा तो तेरा क्या जाता? मेरे को 2 पल की खुशी तो मिलती ना। ये तो अच्छा है, पर अपने दिमाग में आया नहीं था। हाँ, दिमाग में क्यों आता? उससे मेरा घर बस जाता, तू मामा बन सकता था। तेरी झलक शर्फी से